दुनिया में ऐसे ऐसे जानवर पाए जाते हैं जिन्हें देखकर न सिर्फ हैरानी होती है बल्कि डर भी लगता है। पर क्या आप जानते हैं कि धरती का बुलेट प्रूफ जानवर कौन है? जी हाँ, आपने सही सुना। आर्माडिलो एक ऐसा जानवर है जिस पर गोली भी असर नहीं करती। ये जानवर अमेरिकी महाद्वीप में पाया जाता है। ये दिखने में तो बहुत छोटा होता है पर चालाक भी बहुत होता है और जरा भी खतरा महसूस होने पर यह जानवर खुद को बुलेट प्रूफ में तब्दील कर लेता है। असल में आर्माडिलो की बाहरी त्वचा बेहद सख्त होती है और ये खुद को बचाने के लिए पूरी तरह से उसी के अंदर घुस जाता है और फिर ये एक फुटबॉल की तरह दिखने लगता है। ये जानवर दिन भर सोता है और रात में शिकार के लिए निकलता है और ठंड का मौसम इनके लिए जानलेवा होता है क्योंकि इनसे जरा भी ठंड बर्दाश्त नहीं होती।